और जैसे ही उसने दरवाजा खोला उसके सामने एक बहुत बड़ा बस रुक जा और मत पढ़ प्लीज। क्या? ठीक है मैं खुद पढ़ लूंगी। नहीं नहीं मैं भी सुनूंगा। डर भी लगता है, पढ़ना भी है। समझेगी, इसको भूत या चुल कहते हैं। सोए। ओके चलो। नहीं रुक, क्या? मैं नहीं जा पाऊंगा खुद से फिलहाल, तू गोदी में उठा के ले चल मेरे बेड तक। अच्छा चल ठीक है, आ जा। चलो तेरे को डर नहीं लगता क्या? आ जाओ। ओके बस अब सो जा आराम से। ओके बाय। ठीक है तो लाइट बंद कर रही हूँ। ओके। गुड नाइट। क्या हुआ? मैं नहीं सो पाऊंगा ऐसे अब। बहुत डरने लग गया यार। चुप करके यहाँ बैठ जा आके। आ रही हूँ। अरे अब्बा। हाँ, आ गए हो। लाइट तो बंद कर दूँ? पागल है क्या? ठीक है ओके सॉरी। सो रहा हूँ मैं, चली मत जा, नहीं तो बहुत पिटेगी।